जो हजरात बाहर बैठे हुए हैं आशुर खाने हसनैन में तशरीफ़ लाए, इंशाअल्लाह मजलिस का आगाज़ होगा। الشيطان اللين رجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعته فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعيذك بالله يا بتاه من الزوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيت به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله صلوات الله صل على محمد وآل محمد وما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرت فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله يا تزنوا لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدني الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتظن لي
أن أكون معكم تحت الكساء. فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب، وقال السلام عليك يا بنت رسول الله، فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله. فقلت نعم، ها هو ما ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتظن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا بنتي ويا بزتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتمل جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخأستي وأمتي لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنوني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن آداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سمواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبالوها وبنوها. فقال جبريل يا ربي
आता सनूली अन अहबता इलल अर्जे ले अकून माहुम सादिसन फखालल्लाहु नअम हदसिन तो लका फहबतल अमीन जिब्रैलो वखाला السلام عليك يا رسول الله العلي العلا يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا خمرا منيرا ولا شمسا مزيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل فقال رسول الله عليك السلام يا أمينا الله إنه نعم قد زنت لك جبريل ما نزعت الكساء فقال لأبي إن الله خذوها إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وخذ الله حاجته فقال علي إذا والله فزنا وسئدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسئدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم حجت ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا حتى تسكن
सकातुआ व तुम अहो फिहा तवीला लावा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल फरजहुम। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहुम्मा फिलिल मोमिनीना वल मोमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अला याहे मिनहुम वल अमवात ताबे बैनना व बैनहुम बिल खैरात इन्नका मुजीब दावात इन्नका अला कुल्ले शैइन खदीर। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक सूरह फातिहा जुमला मरहूमिन और मोमिनीन और मोमिनात के लिए इरशाद फरमाइए। صلوات اللہ जाती सलाम भरचिया मैदान में खाते थे जो अकबर बार बार मन कला से बोले सके ना रहम कर मासूम मारता है क्यों तमाचे ऐसी तंगा मारता है क्यों तमाचे ऐसी तंगा शामिया बार बार आ तमद ने कैर किया वा मुसीबत ऐसे वली को जर दिया वा माँ के घर को लौट लिया वा मुसीबत खुने खुने जिगर रम प्या भाड़ा कफान भेने अली नांगे सर हुए बचपन बचपन में आए अरवा पान जतन को सताया हजार है जन्नत में मुस्तफा को रुलाया हजार है तुर्बत से फातिमा को उठाया हजार है कब्रे शहन जब कबरे शहन जब कोयला बुलसा मेरे में होता था जिस वक्त
पहन का या करबला में दमर गल हैरत जायरानी हुसैनी के क्या है आज क्यों जलजले में कब्रे शे करबला है आज महशर मियां ने गंजे शहीदा बपाया जा आती है ये सदा तुम्हें पदान को मेरे अधूने हिला दिया पोते को मेरे दरे लाल हैरत क्यों जमी पना अर्शे उला गिरा इस जुल्म से अमामे मुश्किल कुशा गिरा अब्बास यों पर क्यों ना फलक जा बजा गिरा बाला बाला काटता दर सर अपना कोल सोग में आले रसूले जन्नत जन्नत में सर्द पैर की चादर साया है बाप का ना कोई भाई साथ है सर पर इमाम असर के बसक जात है इस पे पिदर की समत किसे इल्तफात है अब शर्मैले बैठ के लाश के गिर्द शो जान मासूम बोझ बोझ के बाबा का मासूम बोझ बोझ के बाबा का सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलाम का नशीना पसो गरीब देते हैं पुरसात तुम्हारे प्यारों का सलाम खुले सरों पर असीरी की खाक आती है जो जहमत कशे सलास है
मुसीबतों में इमामत की पहली मंजिल है। हाय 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 सलाम अपने शाहज़ादी पर के जिसे को सौंप गए मरते वक्त घर से जनाब मादरे बेशीर को भी सबका सलाम अजीब क्या दे तसल्लियों का प्याम अभी कलेज में एक आग सी लगी अभी तो गोद की गर्मी न कम हुई होगी ये सिने सदमे नए नए बीबी कहाँ बैठी हो खेमे तो जल गए न इसे तरह कोई खेती हरी भरी उजड़ी तुम्हारा उजड़ी गोद भी उजड़ी सलाम मोहसिन इस्लाम खस्तन सलाम तुम पा शहीदों के बे कफन लाशो बचे
अगले बरा बचे तो अगले बरास हम है और ये गम फिर है जो चल बसे अपना सलाम आखिर है जो चल बसे तो ये अपना सलाम आखिर
मदीना गर्दन शबीर पर चला खंजर मदीना कूफ में सर नंगे हम फिर दर दर मदीना दा मदीना दा गर्दन मर हमारे जिंदा पजरा का नूर नहीं मदीना पर मदीना पर वजन शला बशीर देता हुआ खबर हर जा मगर मोहल्ले हाशिम देखता है क्या केक मरीदा सरेरा है खड़ी तन्हा जुना जुना बुजुर्ग बशीर कहने लगा क्यों तू शोर शैन में है कहाँ ये बशीर समझाए बिनते हुसैन है सुगरा खामोश रह गया सुगरा के मुँह पर कुछ ना कहा पुकारी फातिमा गर्दन में देख शाले अदा तू भाई लाएंगे वो बोला खासिद बीमारे करबला हूँ मैं सुनानी खबर में सुनानी खबर में बरबल वो बोली रो से बीमार तू बताता है सुनाने के मुस्तफा के लिए अमाम पै के उसने कहा दुआई है तेरे हुसैन की दुआ तेरे हुसैन की दुआ सुना जमी पहा सुगरा खबर ये फैली तुम्हारा तुम्हारे घर में हुआ तमाम औरतें निकली घरों से करती बुकान नबी की खबर फजर बस सफर से लुट के दरबों की प्यासिया धाए जैनब कमर सियामा दिल जा खाना बने दिल जा खाना बने लाश मा जाएगी थी मख्तल में नौके नैजा पसर चढ़ा नौके
नैजा बसर शाम तक पत्थरों से खबर शैकी बनाई है जनाब सताई हूँ तुमसे मिलने यहाँ मैं आई हूँ और लुटे काफिले को लाए हो भाई है मेरी कमर भाई वादा पूरा मैं कर के आई हूँ सर से ज्यादा
नशी फिरे बाजार में, फिरी बाजार में, फिरी बाजार में, मैं हो कैसे। और भी कुछ सुनाऊं क्या भाई, अपने बाजुर अपने किधर गए, कहती थी घर भरा हुआ वीरान कर
अकबर वहां से आए, कुछ हादसा पड़ा शहदी पर सफर में हाय, किसे कहूं जो सिबते नबी की खबर को जाए। अल्लाह मेरे बाप को जल्दी, अल्लाह मेरे बाप को जल्दी, अल्लाह मेरे बाप को जल्दी। खैन के दुश्मन बहुत है बादमा गेनो, दुश्मन बहुत है बादमा गेनो, मांगो दुआ के सिबते पैगंबर की खैर हो। अब्बासो कासिमो अली अकबर की खैर हो, बहनों की खैर हो, मेरी मादर की खैर हो। गर्मी का है सबर अली असगर, गर्मी का है सबर अली असगर, अम्मा को उनका दूध बढ़ाना नसीब। मदीना में जा बजा सोगरा से आके मादर अब्बास ने कहा, जानो पसर झुकाए हुए रो रही हो क्या। शबीरा शुक्र का सजदा, शबीरा शुक्र का सजदा, शबीरा शुक्र का सजदा। सोगरा तुम्हें ना था मेरे कहने का एतमाद, मैं कहती थी के आते हैं, अब शाह खुश ने पूरी खुदा ने की जो मेरे दिल, पूरी खुदा ने की जो मेरे दिल। घर में आएगा खैरुन निसा का लाल, कपड़े ना बदलोगे ना मैं गोंदो, आने दो उनको जिनके लिए है, आने दो उनको जिनके लिए है। मेरा
शिकवे करूंगी आंखों से आंसू बहाऊंगी। बाबा को ये बढ़ावा गुरदा, बाबा को ये बढ़ावा गुरदा, बाबा को ये बढ़ावा गुरदा दिखाऊंगे। खातर कलम हुए लाश बहा मेरे भाई के ताजा सितम हुए, पामा लाश हो गई बर्बाद, पामा लाश हो गई बर्बाद, पामा लाश हो गई बर्बाद। शिमर ले दुनिया हमारे पुष्प हमारे अम्मा तेरे मरीज को खैदी बना, अम्मा तेरे मरीज को खैदी बना, ताके गला बुखार में उसको बिनाता, ताके गला बुखार में उसको बिनाता। काटों पान नंगे पाऊं अदो ने फिराया था, अम्मा सिवा शुक्र नहीं बुलवाया था, ये अम्मा सकीना मर गए जिंदा इश्क़ में, अम्मा पीरा के कूफे में फिरम को कुबको सनंगे सुए शाम हमें ले चले अदो पहुंचे जो शहर शाम में हम सब कुछ आदम हो बाजारियों में शोरियों दर बेटी अली की देखो चलो जैन जब शेर आई, देखो चलो जैन जब शेर आई। तुम लोगों का खुदा की कसम खैर खा हो, कुछ रहमाता था ना किसी ना बकार को शमशीरे नैजा लगा दो, नैजा लगा दो, बैठा जो तीर, बैठा जो तीर। अरे गिरने लगे तो हाथों को लटका के रह गए, शुक्रे खुदा दो, शुक्रे खुदा दो। अकबर न थे जिलों में ना पास, पास थे मजलों, मजलों सीने पर भाला रखे, सीने पर भाला रखे, सीने पर भाला रखे। Yeah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين والمظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الإمام الحسين عليه السلام أنا قتيل العداوات لم يذكرني مؤمن إلا بكى میرا مولا فرماتا ہے میں کشتہ گریا کوئی مومن مجھے یاد نہیں کرے گا مگر یہ کہ اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائے کبھی کبھی امیر المومنین امام کو پکارتے تھے یا ابرات یا ابرات مومنین اے وہ کہ جو مومن جس پر آنسو بہائیں گے کیوں نہ ہو جس پر انبیاء نے آنسو بہائے ہو آدم نے جس پر گریا کیا ہو نوح نے گریا کیا ہو ابراہیم نے گریا کیا جب امام حسین کو جب رسول اسلام کے آغوش میں دیا گیا تو ایک مرتبہ رسول اللہ گردن کے بوسہ لے رہے تھے شہزادی نے پوچھا بابا یہ خوشی کا موقع ہے نا بابا آپ میرے بچے کے گردن کا بوسہ لے رہے ہیں کہا فاطمہ میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہی ہو ارے اسی لال پر ارے شمر کا خنجر چلے گا تیرا حسین تین دن کا بھوکا پیاسا شہید کر دیا جائے گا بابا پھر میرے بچے پہ کون روئے گا تو رسول اسلام نے کہا تھا اے بی بی تیرے امت کے جوان تیرے حسین کے جوانوں پر گریا کریں گے تیرے امت کے بوڑھے حسین کے بوڑھوں پر گریا کریں گے تیرے امت کے بچے حسین کے بچوں پر گریا کریں گے حاضرو ایام عزا رخصت ہو رہی ہے ہمارے گھروں کی زینت رخصت ہو رہی ہے ہاں میں یہاں ایک بات یہ عرض کرنا چاہتا ہوں ہم خدا کا شکر بجا لائے ہم عزادار جو حیدرآباد کے ہیں خدا نے تمہیں بڑی نعمت سے نوازا ہے ارے ایسے عالم میں تم نے عزاداری کی ہے جہاں سارے عالم میں مہاماری کا عالم ہے کوئی ایک دوسرے سے ہاتھ نہیں ملا رہا ہے کوئی ایک دوسرے کے پاس بیٹھنا پسند نہیں کر رہا آج بھی بہت سارے ممالک میں لاک ڈاؤن ہے لیکن اللہ نے اس حیدرآباد کے شیعوں پر ان عزاداروں پر بڑا نظر کرم کیا ہے مولا مولا آپ کا بڑا شکریہ مولا ہم نے دل کھول کر ماتم کیا ہم نے عاشورہ بھی منائی ہم نے اربعین میں بھی ماتم کیا مولا آپ کی نعمت کا شکریہ مولا لیکن حق تو یہ ہے حق ادا نہ ہو سکا بڑے جلدی ہی ایام گزر گئے اب وہ منزل آ گئی ہے جہاں ہر گھر سے آواز آ رہی ہے الوداع یا حسین اے حسین الوداع اے ہمارے گھروں کی زینت الوداع اے ہمارے مہمان الوداع اے شاہ کربلا تیری خدمت نہ ہو سکی اے کشتے جفا تیری خدمت نہ ہو سکی اے جان فاطمہ تیری خدمت نہ ہو سکی مہمان نینوا تیری خدمت نہ ہو سکی جی بھر کے رو سکے نہ یہ گردش نصیب کی مجلس آخری ہے
हुसैन गरीब की, वो हुसैन जो करबला के मैदान में लाशों पर लाशें उठा रहे हैं। एक मर्तबा जब हुर के जवान के लाशें पर पहुंचे, एक मर्तबा हुर पहुंच कर कहता है, मौला ये जवान का लाशा है मौला, बूढ़े बाप से देखा नहीं जाएगा। अरे हुर क्या कहता है, अरे तू बूढ़ा हो चुका है, इसलिए मैं तेरे लाल के पास पहले पहुंच गया। मैं कहूंगा मौला थोड़ी देर के बाद अली अकबर आवाज देंगे, वा बताओ अलैका मिन्नी सलाम। मेरा मौला आंखों की बीनाई जा चुकी है, ऐ अली अकबर, ऐ अली अकबर आवाज दो। रिवायत कहती है हुसैन से पहुंचने से पहले ज़ैनब पहुंच गई। शायर ने क्या खूब कहा, भाई से उठाए रे न जाएगा, लाशा बराबर का है, मैं पाल जी हूँ, मैं गोदी में उठा लूंगी, मैं पालने वाली हूँ, गोदी में उठा लूंगी। ये वाहिद लाशा था जो हुसैन से उठाया न गया। बनी हाशिम के बच्चों आओ, जवा का लाशा, उसके बाद कासिम चले। हाँ इस शहीद ने उस आवाज दी, जब मेरा मौला पहुंचा गुब्बार उठ रही थी, अब जैसे ही गुब्बार नीचे बैठी, हुसैन ने क्या देखा, कासिम का लाशा पामाल हो चुका। ऐ हसन के लाल खुदा हाफिज, अब्बास आए हैं, मौला से इजाजत तलब की। मौला ने हसरत भरी निगाह से देख कर कहा, ऐ अब्बास मैं तुम्हें कैसे जंग की इजाजत दे दूं, तुम तो मेरे लश्कर के अलमदार हो। कहा मौला वो लश्कर ही कहां जिसका मैं अलमदार। अली अकबर के सीने पर बरची, कासिम का लाशा पामाल। अब्बास फुरात की तरफ आए, शाने कलम हुए, मश्के सकीना छिदी, गाजी घोड़े से जमीन पर, हुसैन ने अपनी कमर को पकड़ लिया। अलान इंकसरा जहरी, ऐ अब्बास तुम्हारे मरने से हुसैन की कमर टूट गई। अजादारो जब अली अकबर घोड़े से गिरे थे तो ज़ैनब ने वाक बरा कहा, कासिम घोड़े से गिरे थे, ज़ैनब ने वाक कासिमा कहा, लेकिन जब अब्बास घोड़े से गिरे हैं, ज़ैनब ने कहा वाह हिजाबा, हाय मेरा पर्दे का महाफी, हाय मेरे हिजाब का मुहाफिज चला गया। बस आखिरी हुज्जत इमाम ने तमाम की, अली असगर को जब लाए आजादारों, ये वो मौका था जब तुम्हारे मौला ने तुम्हें याद किया। ऐ सैयदे सज्जाद जब वतन लौट कर जाना तो मेरे शियों को मेरा सलाम कहना, और कहना मैंने उस वक्त बहुत याद किया जब अली असगर को लिए हुए दुश्मनों से सवाल आप कर रहा था। बस आजादार आखिरी हुज्जत तमाम हो गई, अब हुसैन खुदा मदा हुए। ऐ ज़ैनब उम्मे कुलसूम अलैका मिन्नी सलाम, एक मर्तबा जब ज़ैनब ने फटाओ, एक मर्तबा का पफजाला पे ज़ैनब ने कुर्ता ला कर दिया, हुसैन ने जा बजा उस कुर्ते को पारा किया और पहन लिया। कहा बहन ज़ैनब जरा बाजुओं से चादर को हटा लो। अब जो चादर को हटाए बाजुओं के बोसे लिए। ऐ ज़ैनब तुम पूछा करती थी ना बाबा ने 20 रमजान को मेरे कान में क्या कहा था। ज़ैनब बाबा ने मुझसे कहा था जब रुख्सते आखिरी हो तो मेरी जानिब से ज़ैनब के बाजुओं के बोसे लेना। कहा भैया
मुझे भी माँ की वसीयत याद आ गई, जरा गिरे माँ को हटाइए। ज़ैनब ने गलू के बोसे लिए, अम्मा ने कहा था वक्त रुख्सा, मेरी जानिब से हुसैन के गलू के बोसे लेना। एक मर्तबा सुलझना पर सवार, घोड़ा आगे नहीं बढ़ता, चार साल सकीना सुबह को लिपटी कह रही है, ऐ सुलझना मेरे बाबा को मक्तल न ले जा, जो भी मक्तल गया है वो वापस नहीं आया। हुसैन के लिए बड़ा सख्त था सकीना से विदा होना, इतना जुमला कहा, बीबी राहत के दिन गुजर गए, ये फसल और है, अब यूं बसर करो यतीमों का दौर है। बीबी ने पूछा यतीमी क्या होती, बीबी ना पूछो ये मुसीबत अजीम है, मर जाए जिसका बाप वो बच्चा यतीम है। हाराज यतीमी खुला जब शाम गरीब आई, शुभ्र के तमाचे जब सकीना को लग रहे थे, बच्ची पुकार कर कह रही थी बाबा, शुभ्र तमाचे मारता है बाबा, बाबा हमारे सरों से रिदाए चीनी जा रही है बाबा, नशे में बच्ची जाती है। देखा आवाज आई, नैया नैया या सुकैना, ऐ मेरी बच्ची मेरे पास आओ। एक मर्तबा बच्ची ने सीने पर रखकर सो गई। ज़ैनब जब पहुंची, अजादारो अरे ज़ैनब जैसी बहन भी हुसैन के लाशे को पहचान न सकी। सकीना से पूछा, बीबी तुमने अपने बाबा के लाशे को कैसे पहचाना। अब भी अम्मा जब मैं यहाँ से गुजर रही थी, इसी लाशे पे सर से आवाज आई, इलैया इलैया या सुकैना, ए मेरी बच्ची मेरे सीने पर आ जा। ज़ैनब ने कहा, हाय अंताखी, हाँ ये मेरा भाई है जिसको फातिमा ने चक्की पीस कर पाना, अली ने परवान चढ़ाया, ज़ैनब ने रसो मदीने का रुख किया, सल्लल्लाहु अलैकमलाइकतुस्समा हाजा हुसैनुन मुरम्मिलु बिद्दिमा व मुकत्तउ अलआज़ा वाजद्दा, आप पर मलाइका दुरूद व सलाम भेज रहे हैं, ये मेरा हुसैन खून में गलता आजा कटे हुए है। आजादारो ज़ैनब ने कैसे मुसीबतें बर्दाश्त की। कूफे का मंजर आया इब्ने ज़ियाद के दरबार में ज़ैनब, जब एक मर्तबा मुख्तार को लाया गया, मुख्तार से कहा गया अमीर को सलाम कर, मुख्तार ने कहा मेरा अमीर तो फकत हुसैन है, मैं हुसैन के अलावा किसी को अमीर नहीं जानता। इब्ने ज़ियाद ने चश्मे रखे हुए सर के ऊपर जैसे ही पर्दे को खींचा, अब जो मुख्तार ने देखा सरे हुसैन इब्ने ज़ियाद के दरबार में। एक मर्तबा शेर ने अंगलाई ली, तलवार को खींच कर इब्ने ज़ियाद की तरफ दौड़े, क्या देखते हैं कोई बाजू पर हाथ रखे हुए, कह रहे हैं ऐ मुख्तार सब्र करो, अरे हमारे साथ हमारी माँ और बहने हैं। मुख्तार ने देखा, हाय ज़ैनबों में कुलसूम बेमखनो चादर खड़ी है, ये कूफे का दरबार, हाँ एक शाम का दरबार जहाँ अली की बेटियाँ यजीद के दरबार में। ज़ैनब देख रही है माजाया का सर तश्त पर रखा हुआ है, यजीद चूबे गैजा सर हुसैन के लबों पर मारते जा रहा है। एक बार
मरतबा ज़ैनब ने कहा, ऐ यज़ीद तुझे खुदा रुस्वा करे, अरे ये वो लब है जिस पर पैगंबर बोसा दिया करते थे। हाँ बीबियां कैद में रही, अब जब कैद से रिहाई मिली, एक मरतबा ज़ैनब ने कहा, पहली शर्त ये है हमारे लुटे हुआ सामान वापस किया जाए। तो यजीद कहता है, मैं इसके एवज में बहुत दिरहम और दीनार दूंगा। तो सैयद सज्जाद रोने लगे, कहा यजीद क्या तू हुसैन की उस उंगली के बदले, उस अंगुश्तरी के बदले तू हमें दिरहम और दीनार देगा? तू सकीना के उस गौहर के बदले हमें दिरहम और दीनार देगा? हमें कोई दिरहम और दीनार नहीं, हमें वो लुटा हुआ सामान वापस कर दे। दूसरी शर्त ये है हमारे शोहदा के सरों को वापस किया जाए। तीसरी शर्त ये है हमें खुजरा दिया जाए, जहां हम हुसैन का दिल खोल कर मातम कर सके। अजीजों बेबस है, एक मर्तबा ज़ैनब मज़ा का ज़ाकिरा है, हर बीबी की गोद में अपने अपने शहीदों का सर है। कुलसूम की गोद में अब्बास का सर, लैला की गोद में अली अकबर का सर, उम्मे फरवा की गोद में कासिम का सर है। यही वो उसरा का सर लेकर जब ये काफिला करबला पहुंचा, हार बीन के लिए चहलुम बड़ा धूम से मनाया गया। एक मर्तबा जब तीन रोज अरे शोर और शैन हुआ, अब जब वापस जाने का मौका आया तो सब बीबियां सवार हो गई, लेकिन एक बीबी है जो खबरे हुसैन से निपटी हुई है। अरे वो रबा जा, ज़ैनब ने आगे बढ़ के कहा, भाभी जान मदीने जाना है, काफिला तैयार है। रबाब कहती है, ऐ ज़ैनब मैं मदीने जाकर क्या करूंगी? अरे मेरा वाली तो करबला में, मेरा बच्चा करबला में दफन है, मेरी सकीना जिंदा ने शाम में वादा करके चली कि मैं कभी साए में ना बैठूंगी, ठंडा पानी नहीं पियूंगी। अजादारो मदीना आ गया मदीने आले। एक मर्तबा जरा में कुलसूम ने नोहा पड़ा, ऐ मदीने वालो ये मदीना रहने के काबिल नहीं रहा, हुसैन शहीद कर दिए गए, आप्पास शहीद कर दिए गए। नाना के रोजों पर ज़ैनब पहुंची, ऐ नाना मैं अपने भाई को खोकर आई हूँ, नाना नाना मेरे अली अकबर के सीने पे बर्ची लगी, मेरे कासिम का लाशा पामाल हुआ। ऐ नाना कुछ सुनानी है और कुछ दिखाना भी है, अगर इन ना महरमों का मजमा न होता तो मैं अपने बाजुओं को बताती किस तरीके से हमारी रसन में, हमारे बाजुओं में रसन बांधी गई। खबरे रसूल के बाद जब ज़ैनब लहज सहरा पर आई, कोनियों के बाद ज़ैनब ने अपने आप को जहरा की खबर पर डाल दिया। अम्मा लुट कर आई हूँ, अम्मा अम्मा मेरा माँ जाया, तीन दिन का भूखा प्यासा शहीद कर दिया गया। बस मैंने मजलिस को तमाम की, आज की शब मेरे इमाम वक्त की यतीमी की शब आ गई, हमारे इमाम को भी फुरसा देना है। अरे चार साल सिन में मेरा वक्त का इमाम यतीम हो गया, ना जाने किस असादार के पहलू में बैठ कर मेरा इमाम फुरसा ले रहा होगा। मैं कहूंगा मौला चार साल का सिन है, बाप का साया आपके सर से उड़ गया, आप खुद जनाजे पर पहुंच गए, जाफरे कज़्ज़ाब को हटाया, नमाज़े जनाजा पढ़ाई, क्या खुश नसीब है आप।
आपको बाबा का जनाजे पर नमाजे जनाजा पढ़ाई, जरा करबला आइए। सैयदे सज्जाद है उधर हुसैन का लाशा तीरों पर मुअल्लक है। सैयदे सज्जाद के हाथों में हथकड़ी, पाओ में बेड़ियां, गले में खारदार दा। सैयदे सज्जाद आवाज दे रहे हैं, ऐ बाबा मैं कितना मजबूर बेटा हूँ, आपको ना गुस्ल कफन दे सका ना नमाज़े जनाजा पढ़ाई। ज़ैनब ने आगे बढ़कर कहा, ऐ सैयदे सज्जाद अपने आप को संभालो, कूफे और शाम का मंजर अभी बाकी है। वाह मुसीबत वालिया, है तेरे हृदय को नैन
I am there.
छीना